ये धोंदा है, धोंदा भाई धोंदा। और बकरे हमारे रहते थे वो भी हमने दे लिए। ये देखो भाई, ये कुर्बानी के बकरे आ गए हमारे। दांत दहा के यार किन्ने किन्ने हैं। ये 2 बकरे हमारे कुर्बानी के। चेक करो भाई, चेक कर लो भाई, चेक कर लो। दांत दहा यार, दांत दहा यार। ये धोंदा है, धोंदा भाई धोंदा। हाँ धोंदा आ रहा भाई। ये है चोगा, ये कुछ बड़ा लगता है। धोंदा यार, धोंदा यार, ये भी धोंदा। शायद किन्ने किन्ने तो दे, किन्ने दे मिले? जोड़ी 2,25,000 की जोड़ी लगी जे ये। और इधर बच्चा मार दिया जी, डेंजरस बोले हमारा, डेंजरस। ये हमने बैर रखा है बस। ये बकरे ये आंडू है यार, ये आंडू है, एक आंडू है। हाँ खस्सी है, खस्सी है भैया, एक खस्सी एक आंडू। अभी ये हो गया, भूखे हैं इसलिए कमज़ोर लग रहे हैं। ये उनके आगे हमने डाला हुआ है घास। लो जी भैया, आ गए हमारे 2 बकरे। तो आपने कमेंट करके बताना कैसे लगे आपको। हमने ज़्यादा महंगे तो नहीं ले लिए, तो आपने बताना है हमने। तो ये थी हमारी वीडियो। उम्मीद करता हूँ लोगों को पसंद आई होगी। इसको लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें।